अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। गुड मॉर्निंग एंड वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। क्या हाल चाल है सबका? ठीक ठाक हो? खैरियत से तबीयत ठीक है? तो जी उठ गए हैं, शावर वगैरह दे लिया है, कपड़े चेंज कर लिए हैं, रोने वोने बन चुके हैं, निकलने लगे हैं दुकान की तरफ। ठीक है जी, जब तक हम निकलते हैं दुकान की तरफ, आप वीडियो को लाइक करो, प्यार से कमेंट करो, अभी दोस्तों को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लो। ठीक है, निकलते हैं, जाते हैं, नाश्ता करेंगे दुकान पे। तो निकलते हैं, जाके दुकान खोलते हैं बिस्मिल्लाह पढ़ के, फिर देखते हैं क्या करते हैं। ठीक है, बस आप सपोर्ट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को प्यारा सा लाइक करो एंड कमेंट करो। ठीक है, ये आपसे रिक्वेस्ट है आपके भाई की। तो बाकी उम्मीद है सब खैरियत से ही होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है, फिट फाट हूँ। तो निकलते हैं, फिर मिलते हैं दुकान पे पहुँच के आपको। ठीक है जी, खाना वाना ले आए हैं साथ में। ठीक है जी, तो नमाज पढ़ते हैं, खाना खाते हैं, इसके बाद मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। चलो जी, शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाह नमाज पढ़ ली, खाना वाना खा लिया, अभी 1 से 1.5 घंटे की नैप लेते हैं, फिर ऐसा टाइम जाते हुए आपसे मिलेंगे, मुलाकात करेंगे। ठीक है, तब तक के लिए अपना ख्याल रखो और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करो। ठीक है, रेस्ट कंप्लीट हो गई है, तबीयत ख़राब है, कोल्ड हो रहा है, तो निकलने लगे दुकान की तरफ। पहुँचते हैं दुकान में, दुकान खोलते हैं, फिर देखते हैं क्या बनता है। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें हमें, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पहुँचते हैं दुकान में, फिर इंशाल्लाह ताला मुलाकात करते हैं। ये जी गाड़ी होंडा, इसका ये पाइप लीक है। ठीक है जी, ये अभी डालेंगे न्यू। ये खोल दिया सामान हमने, देख रहे हैं, अभी ऑयल डालते हैं उसमें ऐसे करके। तो जी ये देख पाइप न्यू लगा दिया, ऑयल डाल दिया, हवा भर के चेक कर लिया हमने, लीक नहीं है, पाइप भी कर दिया। ठीक है जी, देख अब इसको डालेंगे गैस। ये पुराना पाइप है, ये है जी होंडा गाड़ी है, होंडा कार्ड है, कल वाली जैसे कल की थी ना वही था। ठीक है, ये गाड़ी कल वाइट वाली थी, आज रेड में आई। गाड़ी स्टार्ट करते हैं, फिर आगे चलते हैं, अल्लाह का नाम लेके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी स्टार्ट हो गई है। एसी अपना यहाँ से ऑन करते हैं, एसी ऑन हो, हवा बंद होगी। मैक्स एसी है, ये हवा इधर है। ठीक है, ये नीचे इधर है और नीचे पंप है, ये खाली पंप है, ये हीट वाली है, ये हीट है जो स्क्रीन पे आएगी वो है। ठीक है, ये एसी ऑन हो गया, कंप्रेसर, ये ठंडा गर्म है, ये देख लो ना, ये आ गया ब्लू, ये ठंडा आएगा, रेड पे आएगा ये टिमकना, तो ये हीट वाला होगा, सर्दियों में जो हीटर चलाते हैं वो है। गैस डालते हैं, फिर देखते हैं। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये होगी हमारी गाड़ी फाइनल, बिल्कुल गैस फिल हो गया, फाइनल हो गई है, और गाड़ी ठंडी भी हो गई है माशाल्लाह, ऑन टॉप। ठीक है जी, इसका पुराना पाइप, गाड़ी फाइनल, ये गाड़ी फाइनल हो गई है। अभी कोई और गाड़ी आती है फिर आपको दिखाएंगे, आई ठीक नहीं तो ना सही, क्योंकि काम 2-3 दिन से फिर कम हो गया। लो जी भाईजान, ये है गाड़ी किया सराटो, ये है जी गाड़ी की किया सराटो, ये आ गई किया हुंडई, ये आ गई हमारी सराटो।
ठीक है। इसका हमने चेंज करना है जी वाइब्रेटर। ये है जी, ये पूरा जो है ना पूरा डैशबोर्ड खोलेंगे हम, ये भी सारा खोलेंगे इंशाल्लाह, फिर आपको साथ साथ में दिखाएंगे भी। ठीक है जी, ये है जी गाड़ी, ये है जी किया सेराटो है, इसका वाइब्रेटर चेंज करेंगे। इवन के ये सब भी खुलेगा। ठीक है, ये सारा खुलेगा, वाइपर वगैरह, ये डिकोर, इसके अंदर बोल्ट वगैरह होते हैं वो भी चेंज करेंगे साथ, सॉरी खोलेंगे उसको बोल्ट को भी। ठीक है, ये सब गाड़ी है जी, देख लीजिए पूरा वो डैशबोर्ड हम खोलेंगे इंशाल्लाह ताला। 1 घंटे की मार है, इंशाल्लाह क्लियर कर देंगे। सामान ले आए अपने औजार। ये वाइब्रेटर है जी न्यू, पुराना निकाल के उसका भी शॉट आपको दिखा देंगे। ठीक है जी, इंशाल्लाह साथ बने रहे आप, तो आपको दिखाएंगे। जो इस फील्ड में काम करते हैं उनको पता चल जाएगा कैसे वाइब्रेटर खोलते हैं। साथ बने रहिए आप, बस हमारे साथ बने रहिए, आपको साथ साथ में दिखाते हैं कैसे खुलता है, क्या खुलता है इंशाल्लाह। जी भाईजान, आधा काम हमारा हो गया जो कि खोलने में है, फिट करने में नहीं। ये गेयर वगैरह खोल दिया हमने। ठीक है, ये देखा ना, ये सारा खोल दिया, ये देख लिया, इधर से भी खोल दिया, नीचे से सारा फाइनल कर दिया, खोल दिया। ये इसके बोल्ट वगैरह। ठीक है, ये गेयर बक्सा जो वो है, ये आगे हमारा बाहर का। ठीक है, ये खोल दिया, ये सब खोल दिया फुल, और नीचे से भी खोल रहे हैं बस आप। ठीक है जी, उस तरफ से फाइनल है, सब कुछ खुल गया जो जो खोलने वाला था। अभी ये साइड आ गए हम ड्राइवर वाली, ये साइड में खोलते हैं अभी जो जो खुलेगा। ठीक है, फिर आपको दिखाते हैं। ये है जी पुराना वाइब्रेटर, ये आ गया न्यू, इन्हें फिट करते हैं फिर मिलते हैं। लो जी भाईजान, तलाजा फिटिंग कर दिया है, ये रुक दिया। ठीक है जी, ये वायर वगैरह सब लगा दिया, फुल ऑन टिप टॉप। ठीक है जी, ये अभी ये फिटिंग करेंगे, ये लगाएंगे, उधर वाला भी लगाएंगे, फिर ये गेट बक्सा लगाएंगे। ठीक है, अभी भूख लग गई है, नाश्ता करते हैं अगर तो मिल जाए, इस टाइम मिलता नहीं है। सऊदीया में नाश्ते ही बोलते हैं भाईजान, ये नहीं समझना कि पागल हूँ, सऊदीया में यही बोलते हैं। ये सामान है इसका जो पुराना उतारा हुआ है, लगाते हैं। लो जी, शुक्र अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, गाड़ी हो गई है बिल्कुल फाइन एंड टिप टॉप हो गई है। देख लो, ये है ऊपर। ठीक है, ये सब फिटिंग मुकम्मल है हमारी। ठीक है जी, ये देख लो, ये भी फाइनल मुकम्मल कर दिया। ये नीचे से भी देख लो, ये भी फाइनल है, मुकम्मल है गाड़ी। ठीक हो गया, इस साइड से भी मुकम्मल है अल्हम्दुलिल्लाह, पीछे कुछ बाकी नहीं है, ये फाइनल है जी। ठीक है, ये है जी किया एंड सेराटो, हुंडई में होती है। ठीक है, अभी हवा भर दिया इसको। ठीक है जी, 200 हवा है हमारी, फिटिंग हो गई, ये भी ऊपर से फिटिंग हो गया, सारा मुकम्मल है। पानी वानी हमने डाल दिया। ठीक है, चलो लो जी, वैक्यूम भी हो गया हमारा, लीकेज नहीं है, गैस भर के चेक कर ली हवा। अभी हम गैस फिल करते हैं, गाड़ी को साथ में लगाते हैं सेल्फ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये आ गई जी हमारी चाबी, ये हो गई, ये हो गया स्विच ऑन। ठीक है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गाड़ी हो गया स्टार्ट। लगाते हैं साथ में AC 1 और 2। ये हवा आ रही है अभी, ये आ गया कंप्रेसर ऑन AC का, ये हवा बंद करेंगे जो बाहर से आती है कचरा वगैरह वाली। ठीक है जी, इसको हम ब्लू पे रखेंगे ताकि कूलिंग रहेगी, इधर रखेंगे तो हॉट होगा। इसको हम हवा ये मुंह पे रखेंगे। ठीक है, अभी बिस्मिल्लाह पढ़ के गैस डालते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या बनता है। बिस्मिल्लाह बरकत। चलो जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंप्रेसर स्टार्ट हो गया,
ये है बंद। ठीक है, गैस अभी छोड़ी है। ठीक है, और वो हमारा कंप्रेसर चल रहा है, हमारा फैन भी अल्हम्दुलिल्लाह भी चल रहा है। पानी फुल है, ढक्कन लगाते हैं इसमें, फिर आगे देखते हैं। ये हो गया जी इसका ढक्कन, बंद करते हैं। हाँ इश्फिक अंता भाई कमना चुअंता अच्छा है बालो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जी अंता पाकिस्तान قبل كم يوم يجي هنا أنت؟ يمكن 50 يوم قبل 2 يوم أنت موجود هنا. أنا मालूम जी अभी हो रही है। ये मेरा बहुत अच्छा सदीक है, मेरा दोस्त है। ये इसको हिंदी भी मालूम है। हिंदी मालूम? मालूम बंगाली हिंदी माफी अंता मालूम ज़माना ख़राब है। मालूम ज़माना ख़राब है बस बंगाली से लाजम रोश होया किद्दाम अंता हल्ली तलीम आना सवा सवा ओके कुल यो मना मदरसा इजी आना सभी अल्लाह मनता हक हिंदी पाकिस्तानी है। शुफ आना कुल मालूम है आना माया अफगान था सावला अयवा नज़ल बतला अलहैन प्रियूरो। ठीक है जी, गैस हमारी फाइनल हो गई है, फिल करती है गाड़ी, बिल्कुल ऑन टॉप है हमारी अल्हम्दुलिल्लाह। गाड़ी को बंद करेंगे, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट गाड़ी कोई आएगी तो ठीक है, नहीं आएगी तो फिर व्लॉग को एंड करेंगे क्योंकि काम स्लो है, मौसम चेंज हो गया। ठीक है, अपना ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। होती है इंशाल्लाह ताला फिर मुलाकात। घर आ गए, आज गर्मी बहुत ज़्यादा, दुकान बंद कर दी है। घर आ गए, शावर ले लिया, कपड़े चेंज कर लिए, खाना खाने लगे। जिस दिन खाना बिस्मिल्लाह आ जाओ, साथ में दिखाते हैं आपको खाने में क्या है, फिर लोग को एंड करेंगे। चावल, रायता, सब्जी मिर्च, ये चिकन, बस रोटी, साथ में लेमन और पानी। ठीक है जी, ये पानी जी। खाना वाना खा लिया अल्हम्दुलिल्लाह। अभी व्लॉग का यहाँ पे एंड करेंगे। उम्मीद करता हूँ आप सबको व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें, प्यारा सा आगे दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें। या कर ले नए दिन के आगाज़ के साथ किसी काम में मसरूफ़ होते हुए आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और हमें दुआ में याद रखें। गुड नाइट एंड अल्लाह हाफिज़।